आप मुझसे बातें करोगे? सो हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ में है मेरे दोस्त की बेटी। ठीक है। तो बताओ बेटा, क्या हुआ? कहाँ दुख रहा है? गर्दन में दुख रहा है और बैक में। कितने टाइम से? 1 हफ्ते से ज़्यादा हो गया। एक हफ्ते से। सिटिंग का काम ज्यादा है ना, कंप्यूटर हाँ, वो भी और घर इसके वाला अलावा काम। उसके अलावा देर इज पेन इस तरह बहुत। पाँव के पंजे। हाँ, मतलब सिर्फ एक नस खिंचती है जिसकी वजह से मैं सुबह फिर एकदम नींद से उठती हूँ ना, तो फिर पैर नहीं रख सकती। सुबह सुबह उठते होता है ना, बहुत ज़्यादा ऐसी दर्द होता है। प्रॉब्लम कईयों के साथ होती है कि सुबह सुबह उठते हैं तो एड़ी रखी नहीं जाती, पर उसके बाद थोड़ा चलने के बाद ठीक हो जाता। हाँ, मैं अगर ये- बहुत देर एक जगह इसी पोजीशन में बैठ जाऊँ तो फिर मेरे से पैर सीधा नहीं होता है ऐसा। तो ये जो एडी का दर्द है, ये कई बार विटामिन की कमी से होता है। तो अगर अपन अपना विटामिन चेक कराएं और विटामिन लें प्रॉपर, तो मॉर्निंग में उठ के जो एडी में दर्द होता है वो नहीं, नहीं होएगा। ठीक है। इसके अलावा जो आपने कहा मैं ज़्यादा देर तक पालंटी मार के बैठती हूँ, तो फिर ये अभी चालू हुआ है। जब मैं दिवाली के बाद बीमार हुई थी तब। क्या चिकनगुनी चिकनगुनिया हुआ नहीं था, मैंने टेस्ट कराया था, सब नेगेटिव था। सिम्टम्स उसके? हाँ, जॉइंट्स में दर्द, Joint फीवर। पैर में कहाँ दर्द हो रहा है? ये इधर इधर आगे की तरफ। बिल्कुल। ये अगर है ना अपन चलते समय पैर उठाते तब होता है ये वाला। नहीं, जैसे एकदम से मैं इसको खींचूंगी ना तो खींचते हैं यहाँ तो- से एक नस में दर्द होता है। चल ठीक है, देखते हैं। तो एक बार नेक में कहाँ पेन हो रहा है? मैं नेक में, मुझे यहाँ दर्द हो रहा है, मैं इस तरफ नहीं सो सकती। इस तरफ नहीं सो सकते। ठीक है, शुरू करते हैं। तो एक बार खड़े हो ना, पीछे घूमो। हाँ, यहाँ पे इस जगह पे दर्द है। यहाँ कहीं नो पेन? इधर इधर। इधर दर्द होता है। ठीक है, ठीक है। यहाँ पे है ना? इधर इधर इस तरफ। ओके, तो मुँह इस तरफ करो। रिलैक्स। फाइन। कटका निकला जोर से। इस तरफ। रिलैक्स, लूज योर बॉडी। सीधा ले। तो पता है, मुझे भी बहुत अच्छा अच्छा लग रहा है पीछे, हल्का हल्का। रिलैक्स। गुड। गुड गुड। बढ़िया। हाँ, अच्छा तो एकदम रश हो गया, एकदम ब्रेन तक रिलैक्स। हाँ जी, चेक। हाँ, रिलैक्स योर बॉडी। ऐसे बैकबोन तक फील हुआ मुझे। पूरा है आहा। फाइन। क्या सीधा लेटो। सांस लो, सांस लो। रिलैक्स। जी, और एक एकदम रिलैक्स हो, एकदम रिलैक्सेशन हो जाती है।
अब इसके बाद काम नहीं होगा है ना? ठीक ठीक, नीचे वाला पैर सीधा। गिराओगे तो नहीं? ना ना, ये हाथ इधर, ये हाथ इधर, गिरे तो नहीं? नहीं। रिलैक्स। ठीक है। गुड। इस तरफ थोड़ा आगे खिसको। ये पाँव से इधर, रिलैक्स, रिलैक्स। फाइन। हाँ, गुड। इस तरफ सर्कल किसी को, देखो ना मुझे इसमें दर्द हो रहा है। इस पाँव में ना। हाँ, अच्छा था। थोड़ा खोला। पर जैसे अभी मैं कर रही हूँ ना तो मुझे यहाँ दर्द हो रहा है। जी, रिलैक्स, छोड़ना ना। हाँ, वाह, क्या दर्द गया? नहीं अभी मैं खड़ी होंगी तब मुझे पता चलेगा। और नहीं हो पाई तो? नहीं वो आगे। रिलैक्स, रिलैक्स। हाँ, गुड। हाँ, उल्टा लेटो। सांस छोड़ेंगे, ब्रीद आउट, ब्रीद आउट। बैठ जाइए। फाइन, चेक गया। सी, चला गया। गुड। अब देना, अब इस हाथ से ऐसे। वाह, ठीक हो? मम्मी, हाँ, ठीक है। ये हाथ सर के पीछे, ये कोने पर से ऐसे। ठीक है। दूसरी तरफ। क्या किया? नहीं, रिलैक्स। हाँ जी, दोनों हाथ सर के पीछे इंटरलॉक, दोनों एल्बोज नीचे, सर नीचे। हाँ, बढ़िया, बिल्कुल। ठीक है। ये हाथ ऐसे रखना, एल्बो से मुझे पुश करो पीछे, इस वाले से हाथ नीचे, पुश। गुड। ठीक है, सीधे खड़े होना। क्या करूं? दोनों हाथ मेरे हाथ पे। इंटरलॉक के बोथ हैं, इंटरलॉक के बोथ हैं। ठीक है, ये
रिलैक्स एंड चेक ओके पूरा। हाँ अभी कहीं पे दर्द हो किसी तरह का? नहीं अब बहुत अच्छा लग रहा है मुझे और वो जो घुटने में दर्द बता रहे थे? वो मुझे 2-3 दिन से हो रहा है, पीछे नस पे खिंच रही थी। ठीक है, उसको अभी देख लेते हैं। ऑल इज वेल। हाँ और मुझे यहाँ पे दर्द हो रहा है, पता नहीं क्यों। ठीक है, उल्टा लेट। कहाँ दर्द हो रहा है? एक तो यहाँ पे था ना, क्योंकि मैं ऐसे तकिए के नीचे हाथ डाल के ऐसे सोती हुई, हाँ, तो इस वजह ऊपर से एक तो इस हाथ में। इस वाले हाथ में, इस हाँ। शोल्डर में, जी, और ये वाला यहाँ पे। हम्म, ये अभी नया नया डिस्कवर किया है मैंने। हाँ, सीधे। थोड़ा ठीक है? ठीक है। और कहाँ पे? बस बस। बस ठीक है। So how was the session? इट वाज एकदम मस्त, अब आराम से होगी। Okay, thank you. थैंक यू।